डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम खदीजा शहजादी है। ये मेरा टाइपिंग का सेकंड टेस्ट है। अच्छा बेटा, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है। आप हमें ये बताएं कि वर्ड में बनी हुई फ़ाइल को क्या कहा जाता है? डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट। ठीक है, शाबाश। यस बेटा, टाइप करना शुरू कर दें। वेरी गुड। यस जी, वेरी गुड। गलती हो गई। ये बेटा कितना स्कोर आया है? 48। यस जी, 48। इस हिसाब से बेटा 50 से स्कोर कम रह गया है, तो आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। 2 नंबर अगर आपके ज़्यादा होते तो फिर आपके 25/25 नंबर पूरे होते। ठीक है, आप अभी टाइप करें और शॉर्ट में टाइप कर लें, आपको और ज़्यादा जो है वो इसमें बेनिफिट हो सकता है। चलें, इसी पे टाइप करें जी, फिर इसी पे। यस जी, एक दफ़ा और मौका दिया जा रहा है। अगर अब की बार आप 50 से ऊपर लिखती हैं तो फिर नंबर पूरे हैं, अदरवाइज़ जो नंबर अब की बार आपके होंगे वही दर्ज किए जाएंगे। मेरी गलती हो गई। यस जी, 50। बेटा पूरे के पूरे 50 नंबर आपके आए हैं, लेकिन 50 भी ना काफ़ी हैं। आपके 51 होने चाहिए थे टारगेट अचीव करने के लिए। तो अभी भी पैरामीटर के हिसाब से ये 25 में से 20 नंबर ही बनते हैं, और आई एम सॉरी, इसको ही हम फाइनल रखेंगे। थैंक यू बेटा, लेकिन ये फिर भी अच्छा स्कोर है, शाबाश।